अभी अभी बेनीपट्टी रहिका मुख्य पथ के सरिसव गांव के निकट दो बाइक की आमने सामने की टक्कर हुई है, जिसमें एक बाइक पर सवार अरेर थाना क्षेत्र के नवकरी गांव के अधिवक्ता सुधीर कुमार चौधरी की मौत हो गई है। वहीं दूसरा बाइक सवार साहरघाट थाना के उत्तरा गांव के अभिराम के पुत्र सौरभ कुमार बुरी तरह से जख्मी हो गए हैं, जिसका प्राथमिक उपचार के बाद दरभंगा रेफर कर दिया गया है। सौरभ कुमार इंटरमीडिएट की परीक्षा देने के लिए बाइक से आरके कॉलेज स्थित परीक्षा केंद्र जा रहा था। वहीं अधिवक्ता सुधीर चौधरी अपने गांव से बेनीपट्टी कोर्ट जा रहे थे। बेनीपट्टी थाना के सरिसब जगदम्बा पेट्रोल पंप के निकट सड़क खराब होने के कारण जर्जर भाग से बचने के लिए दोनों बाइक बीच सड़क पर आ गई। जब तक बाइक पर संतुलन होता तब तक दुर्घटना हो गई थी। दुर्घटना इतना जबरदस्त था कि मृतक के सिर पर लगा हेलमेट को तोड़ते हुए सिर को फोड़ दिया, जिसके कारण अधिवक्ता सुधीर चौधरी की मौत मौके पर ही हो गई। उधर दुर्घटना होते ही स्थानीय लोग दौड़े और दोनों को अनुमंडल अस्पताल बेनीपट्टी भिजवाया, जहां डॉक्टरों ने जांच कर अधिवक्ता सुधीर को मृत घोषित कर दिया। अधिवक्ता के मौत की खबर कोर्ट परिसर में पहुंचते ही गमगीन अधिवक्ता अनुमंडल अस्पताल पहुंच गए। न्यायिक पदाधिकारियों ने भी हॉस्पिटल पहुंचकर घटना के प्रति शोक व्यक्त किया है। वहीं बेनीपट्टी पुलिस मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम में भेजे जाने की प्रक्रिया में जुटी हुई है। घटना को लेकर क्षेत्र में शोक की लहर है। की नाम भेलै अहाँके? हमर अविनाश मिश्रा। की भेलै यौ घटना? हम धगजरी गामसँ अबैत रही, कोर्टमे हमर डेट रहै। तऽ हम जहाँ पहुँचलियै तऽ देखलियै कि दूटा गाड़ीमे जबरदस्त एक्सीडेंट भेल। एकटा जे वकील साहब जिनका देहांत भऽ गेलनि, हम हुनका चिन्हैत नहि रहियै, लेकिन हुनका नाकसँ बहुत ज्यादा ब्लीडिंग रहनि, हेलमेट वगैरह पहिरने रहथिन। ओकर बाद एकटा बच्चाके सेहो एक्सीडेंट भेल, तऽ टेम्पो रोकलियै, तहन फेर ओहिठाम भट्ठापर जतेक आदमी सब काज करै छलै तऽ हिनका तऽ ओहिठाम डेथ घोषित कऽ देने रहै। लेकिन भेलै की तऽ जहाँ हम कहलियै कि उठा कऽ हिनका बैसल तऽ बैसलियै तऽ नाकसँ जे छै से साँस छोड़लखिन। तहन फेर हिनको लोड करवा कऽ टेम्पोके आगाँ पठेलहुँ आ तखन फेर हम पाछाँसँ एलहुँ। एहिठाम एला तऽ हुनका डॉक्टर कहलकै मृत घोषित। ई भेलैए घटना कतऽ? ई अहाँके भट्ठा जे अछि, भट्ठाके ठीक अपोजिट साइड मे पेट्रोल जगदम्बा जगदम्बा पेट्रोल पंप। पेट्रोल पंप से आगा, इम्हर से जेबै तऽ पेट्रोल पंप से आगा और भट्ठा के ठीक सामने। मेन रोड पर? मेन रोडे पर। इम्पैक्ट बहुत तेज है, बहुत तेज है। किन किम्हरसँ बाइक किनकर तेज रहै, मतलब ई जे ओ तऽ हम नहि देखलियै केकर बाइक लेकिन तेज सामना रहै। सामनी पर। लेकिन इम्पैक्ट तेज रहै। अच्छा। तखन अखनो तक तऽ गाड़ी फंसल छै, ओकरा 10 आदमी मिलकर नहि छोड़ा। जे मृत भेलखिन हँ, हुनकर की नाम छनि, बुझल अइ? नहि बुझल? अहाँ खाली टेम्पूसँ अपन अधिवक्ता छै से जानकारी हँ, अधिवक्ता एहिठमन अयलाके बाद पता चलल। हम खाली हुनका टेम्पो पर बैसा कऽ लोड करवा देलियै आ तहन फेर हम एहिठमन एलियै। अहाँके घर कतऽ भऽ गेलै? हमर दर्जनी। अच्छा, अहूँ अबिते छलियै एम्हर? हँ, हमर कोर्टमे डेट छलै। अच्छा। तऽ हम देखलियै तऽ सही नहि लगै छै, तहन फेर बैसा।